ये लो भैया सस्ते सुंदर मोबाइल को बनो भाव शुद्ध देसी ब्लॉक जो जाए देखत रहे हो भैया। जो देखो जो डैम है वो हलाली डैम है वो भैया जो, और जो भैया जाट लग के जो सोबिन वो आ रहा हो। और यही फिर बे दादा हमरे एक ही तो दादा हैंगे हमरे बे हमरे दादा जी देखो दादा। हाँ दादा तो आज का काम काज आए हैं अपन? आज तो भैया मोटर कर रहा सुधार पे आए। मोटर कर रहा सुधार पे आए हैं। मुश्किल से लगेगा बहुत बड़ी मुश्किल से लगेगा। और बात तो समझ लो दिन भर माथा पच्ची है क्यों? टन से उतर भग जा, टन से इतने भगिया, टन से जो कर लो टन से वो कर लो, जो बार काम हो रहा हो क्यों दादा है नहीं? तो आदमी नहीं आदमी नहीं आवे तो कर क्यों पाना माने ले गा वो आदमी नहीं आवे। तो ले अब तुम हमें बताओ, हम जब से तुम्हें बता रहा है 2 4 8 15 दिन से, अब तुम हमें बताओ इस करके दिखा भैया जे हमारे दादा हैंगे तो हम लगे भैया जही काम में। हम आए थे आज निरीक्षण करके सोबिन को हमरे को, ये तो जो डैम को निरीक्षण करके आए थे तो जो तुम्हें करवाई था हमने। भैया तुम कहते कि तुम वीडियोस बनाओ लेकिन तुम तो दिखाओ ही नहीं हो। तो भैया मुँह साक्षात देख लो, ऐसो खड़ो हो मैं जो तुम्हारे सामने है भैया, उनका कायदे देख लियो भैया आज। और फिर मैं ऐसे ही पीछे ही खड़ो होकर वीडियो बनाऊंगा तो कहे वो एक बार शकल देख लोगे तुम वो पहचान लो करोगे कहीं मैं सेलिब्रिटी बन गाओ, वो मेरा चैनल तुम्हारे की बात से चल गाओ तो काल को तुम पहचान तो लोगे मोए, कम से कम यही हो जाए। लाओ दादा अब बात हुई कायदे की। तो भैया जो है वो सोबिन दन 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 चल रहा है और